दोस्तों, आपने अक्सर चिड़ियों को सिगरेट के टुकड़े उठा के ले जाते हुए देखे होंगे। आपको क्या लगता है कि चिड़िया सिगरेट पीती है? नहीं, पूरी बात तो सुन लो। चिड़िया सिगरेट पीती तो नहीं है, पर दरअसल अर्बन एरिया में पाए जाने वाले कुछ पंछियां सिगरेट के टुकड़े को कलेक्ट कर अपने घोंसले में रख देती है, ताकि इनके घोंसले में किसी भी प्रकार के परजीवी ना पनप पाए, क्योंकि सिगरेट के बचे हुए भाग में निकोटीन होता है, जो कि पेस्टिसाइड का काम करता है, जो कि परजीवी को घोंसले में पनपने ही नहीं देती है। कमेंट में बताइए कि चिड़ियों का यह दिमाग कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें।